आप भी एक एडिटर हैं, आपको चाहिए साउंड इफेक्ट, तो कैपकट ओपन करना है। तो फिर उसमें सबसे पहले साउंड इफेक्ट्स में जाना है आपको। साउंड इफेक्ट्स दिख रहा है, फिर यहाँ पे आपको अभी चल रहा है वो ट्रेंडिंग में बम वाला, तो आपको बम सर्च करना है। यहाँ पे बम सर्च करना है, देखो आ गया बम वाला। तो आपको ट्राई करके दिखाता हूँ। देखो ये बम वाला है, ये एक और